तो गाइस अभी सीन ये है कि थोड़ी सी आवाज़ आ रही होगी, आई होप सो। तो यहाँ पे खड़ी हुई अपनी Z900, यहाँ पर है बाकी सुपर बाइक्स, ZX10R, निंजा 1000 है, और भी अलग आपको यहाँ पे 1000 सीसी की बाइक्स दिख जाएंगी। कितनी निंजा 1000 है हमारे पास? ZX10R कितनी है? 1 2 3 ZX10R है, एक S1000 है, एक आपकी निंजा 1000 और एक मेरी 300, और आगे भी और लोग ज्वाइन करने वाले हैं। तो बढ़िया सीन होने वाला है यहाँ पे। हाँ तो भाई होने वाला है भाई आज तो सीन। अलग लेवल होने वाला है आज का सीन। नहीं है फिर तो होगी नहीं, नंबर प्लेट लगी है बट अंदर है। हाँ बैठ के देखूँ? हाँ हाँ, अरे कैसी बात कर रहे हो? अरे वाह यार बढ़िया है ना, बहुत वो है यार, फ्रेंडली है, मतलब निम्बल है, व्हीली व्हीली बहुत अच्छी तरह बच जाती है इसमें। स्ट्रीट ट्रिपल जैसी है। हाँ नहीं है क्या इस बारी? यार खड़ी कर दी मैंने यहाँ पे टाइगर 7 पे। चलो चलते हैं। चलो R डेटोना। बस डेटोना का सीन ये है कि यार इसके अंदर ना वो नहीं रहता, क्या बोलते हैं, पार्ट्स का बड़ा दिक्कत रहता है डेटोना में। एक ट्रक थोड़े से आगे बट निकलना पड़ सकता है जल्दी। ये S1000RR है, प्रो वर्जन है। RR
चलो भाई मिलते हैं, ओके। चलो हम तो अगले साथ चल रहे हैं। हाँ डन डन। डन तो करते आओगे, वो नहीं मुझे पता है। नहीं नहीं, आ जाऊंगा पक्का। चल यार मेरे भाई, अच्छा लगा मिलके आपसे। क्वालिटी कैसी है इसकी? सेक्सी, हैं? ये सारे कैमरा को फिट करता है नाइट में, अच्छा बहुत तगड़ी है। चलो करते रिव्यू मिलते हैं, चलो ठीक है बाय मेरे भाई, बाय। ध्यान से। ओके हमारा बाय। खाइए बाइक में बहन से बहुत लाउड हो रही है। टाइटेनियम है ना, एसजी और पूरा फुल अच्छा। टाइटेनियम। मिलते हैं मेरे भाई। डन डन, चलो।